So what's up guys, how are you doing all? It's MK here and welcome to another video. Today guys मैं आपको बताऊंगा कि अपने बाइक के बारे में कि इसमें मैंने क्या मॉडिफिकेशंस करवाई हैं, जैसे आप देख सकते हो। तो जैसे गाइस आप देख सकते हैं कि मैंने एग्जॉस्ट लगवाया हुआ है। ये चाइनीज़ एग्जॉस्ट है, मेरे को नाम तो नहीं पता इसका क्या है। स्पीडवेज लिखा हुआ था डब्बे के ऊपर। सो आप देख सकते हैं। अभी मैं आपको इसकी साउंड भी सुनाऊंगा। और ये पीछे इंडिकेटर वगैरह सारा कुछ मैंने खुद मॉडिफाई करवाया हुआ है। एलईडी इंडिकेटर्स लगवाए हैं और ये टेल लाइट भी लगवाई है एलईडी। सो गाइस अब मैं आपको इसकी साउंड सुनाऊंगा कि ये चलते हुए क्या साउंड आती है। सो लेट्स डू इट।